दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम अपनी मोटर बाइक की टूटकर लटकी हुई इंडिकेटर लाइट को पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर की मदद से कुछ ही सेकंड में मजबूती से जोड़ देते हैं, ऐसे जैसे कि कभी टूटी ही नहीं थी। दोस्तों, मैजिकल वर्ल्ड ऑफ पॉलीफिक्स में आपका स्वागत है। इस बार हम लाए हैं आपके लिए पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर। आइए देखते हैं हम इनसे कैसे अपनी मोटर बाइक की टूटी हुई इंडिकेटर लाइट को जोड़ते हैं, वो भी चंद सेकंड में। सबसे पहले हम टूटी हुई इंडिकेटर लाइट पर लगी हुई धूल को एक कपड़े से अच्छी तरह से साफ कर देते हैं। फिर टूटे हुए पार्ट्स को आपस में टच करके उस पर पॉलीफिक्स जेल ग्लू लगाते हैं। इसके बाद पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर से स्प्रे करते हैं। फिर चंद सेकंड तक इसे हाथ से ऐसे ही पकड़ कर रखते हैं और उसके बाद छोड़ देते हैं। अब देखिए कि आपकी इंडिकेटर लाइट बहुत ही कम समय में मजबूती से जुड़ चुकी है पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर की मदद से। पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर और पॉलीफिक्स जेल ग्लू बहुत ही कम समय में मजबूती के साथ अपनी पकड़ बनाते हैं, जिससे समय और लेबर दोनों बचते हैं। तो है ना दोस्तों, पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर कमाल की चीज। पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर लेने के लिए यहाँ संपर्क करें। हमारे मोबाइल नंबर हैं 9212430840 और 9212430841। हमारी वेबसाइट्स हैं www.bensonpolymers.in और www.polyfix.in।